दोस्तों, क्या आप अपनी खांसी से परेशान हैं हाँ और कई सारे खांसी के सिरप लेने के बावजूद भी क्या आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही? अरे हाँ भाई हाँ। ऐसा तो नहीं कि आप अपने लिए गलत कफ सिरप चूज़ कर रहे हैं? तो दोस्तों, घबराने की कोई बात नहीं। इस टॉपिक पे मैं पहली वीडियो अपने चैनल पर अपलोड कर चुका हूं, जिसमें मैंने ये बताया है कि आप किस किस्म की खांसी में किस किस्म का सिरप यूज़ कर सकते हैं, और साथ ही साथ उस वीडियो में मैंने एक बोनस टिप भी दी है, जिसको जानने के बाद आप ये जान सकेंगे कि आप कोई भी किसी भी किस्म का खांसी का सिरप है, आपको 1 मिनट में पता चल जाएगा कि ये सिरप जो है खुश्क खांसी में यूज़ होगा या बलगम वाली खांसी में। बिना टाइम वेस्ट के दोस्तों, चलते हैं आज के अपने टॉपिक की तरफ। आज मैं आपको बताऊंगा कि वेट कफ में कौन कौन से सिरप यूज़ होते हैं। दोस्तों, वेट कफ में सबसे ज़्यादा जो सिरप यूज़ होता है वो है सिफाइलिन, प्रीटोन दोस्तों शुगर फ्री सिरप है। इसके अलावा वेंटोलिन सिरप है। दोस्तों, ड्राई कफ की तरह वेट कफ के भी कोई ना कोई साइड इफेक्ट है। अगर आप उस सब को डिटेल में जानना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे